राम राम भाई सारे भैया ने आज की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सारे भैया ने हैप्पी न्यू ईयर और सारे ठीक ठाक हो गए। और सारे भाई क्या कर रहे हो? ठंड से बच के रही हो, ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है। तो करो आज का नया साल एंजॉय, पहला दिन है। और देखो अपनी वीडियो। ये अपना सारा काम कंप्लीट हो लिया था भाइयों, बुआरा बूरा और ये ट्रैक्टर का पानी मारांगे। आज दिन में मोटर ले आएंगे भाई की एक की, फिर उस तो मारांगे। बाहर डंगा सुतरा कौन उतार दे, फिर आपको दिखाते हैं पासिंग करते हुए की। और कितने भैया डिमांड आओगी अपने म्यूजिक सिस्टम पर, देखते हैं। सारे भाई ठीक ठाक हो गए। तो भैया अपनी भाई वीडियो है, तो ये जितने भी ट्रक ड्राइवर भाई हैं नी, इनकी सपोर्ट करो भाइयों। जितने भी ड्राइवर भाई हैं, ट्रक वाले नहीं, सबकी सपोर्ट करो और सरकार पे आंदोलन तुड़वाओ करो भाइयों। और आज की यह वीडियो देखो, इसमें मैं डाल दूँगा। देखो ये अपना दो टाकड़िया, कल देखेंगे इसका म्यूजिक सिस्टम उतारेंगे। वो अपनी जिम्मेदारी। और करो भाई वीडियो में मैं एंजॉय। अजमाउणा छड्ड दिओ, जबरा संग सबरा नूं परते होना छड्ड दिओ। ओ हल छड्ड के पालिया जे, ओ हल छड्ड के पालिया जे, असीं हत्थ हत्थ